ओके सो आज हम टेस्ट करने जा रहे हैं सोनी विनायगा के स्पाइडर वेब को। ये एक लार्ज स्काई शॉट है एंड 2 पीस के डब्बे में आता है एंड ये एक 5 इंच का सेल है। सो इसकी प्राइसिंग की बात करें तो 1387 लिखे हैं और मैंने इसे 550 रुपये में ख़रीदा है एंड प्रोडक्ट है नवंबर 2017 का, यानी कि 2 साल पुराना। वैसे सोनी का है तो उतना टेंशन है नहीं, क्योंकि कॉक ब्रांड के ज़्यादातर प्रोडक्ट्स पुराने वाले चलते नहीं हैं। तो चलिए अभी इसे खोल के देखते हैं इसके सेल्स कैसे हैं। सो ये रहा इसका लार्ज सेल एंड इसके ऊपर स्पाइडरमैन की फ़ोटो बनी हुई है एंड डिस्प्ले काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो चलिए अभी इसे टेस्ट करके देखते हैं कैसा चलता है ये।